Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama, Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare
Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. हरे कृष्ण बहुत बहुत धन्यवाद सभी का ज्वाइन करने के लिए, चैंट करने के लिए, सिंग करने के लिए। और चलिए अब स्टार्ट करते हैं। श्रीमद् भागवत, जिन किन्हीं को प्रेयर करना हो कृपया अपना हैंड रेज करें। हरे कृष्ण। सो आई थिंक राघव प्रभु जी को कुछ दिन से अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। राघव प्रभु जी, हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम ज्ञानं तिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनेयशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनेति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण गुरु जी। हरे कृष्ण एवरीवन। हरे कृष्ण। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का ज्वाइन करने के लिए। चलिए अब स्टार्ट करते हैं श्रीमद् भागवतम। बहुत सारी बातें करने को, परंतु आज कंटिन्यू करते हैं। बहुत दिन से पढ़े, बहुत सारा श्रीमद् भागवतम हम लोगों ने पढ़ा नहीं, आज कंटिन्यू करते हैं, है ना। ओके, प्रज्ञा माता जी। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण प्रभु जी। श्लोक 18। मैत्रेय ऋषि ने आगे कहा, हे विदुर, जब सद्विचारों से पूर्ण अंतःकरण वाले सद्विचारों से पूर्ण अंतःकरण वाले ध्रुव महाराज ने अपनी प्रार्थना समाप्त की, तो अपने भक्तों तथा दासों पर अत्यंत दयालु भगवान ने उन्हें बधाई दी और इस प्रकार कहा,
हरे कृष्ण। भगवान ने कहा, हे राजपुत्र ध्रुव, तुमने अपने पवित्र व्रतों का पालन किया है और मैं तुम्हारी आंतरिक इच्छा भी जानता हूँ। यद्यपि तुम अत्यंत महत्वाकांक्षी हो और तुम्हारी इच्छा को पूरा कर पाना कठिन है, तो भी मैं उसे पूरा करूँगा, तुम्हारा कल्याण हो। तात्पर्य, भगवान अपने भक्त के प्रति इतने दयालु होते हैं कि उन्होंने ध्रुव महाराज से तुरंत कहा कि तुम्हारा कल्याण हो। वास्तव में भक्त ध्रुव मन ही मन अत्यंत भयभीत थे, क्योंकि भक्ति करते हुए उन्होंने भौतिक लाभ की कामना की थी, जिसके कारण ईश्वर प्रेम की अवस्था तक पहुंचने में उन्हें बाधा हो रही थी। भगवद गीता 2.44 में कहा गया है, जो लोग भौतिक सुख के प्रति आसक्त हैं, वे भक्ति की ओर आकर्षित नहीं हो सकते। यह तो सच है कि ध्रुव महाराज हृदय से ऐसा राज्य चाह रहे थे जो ब्रह्मलोक से भी श्रेष्ठ हो। एक क्षत्रिय की यह स्वाभाविक आकांक्षा होती है। ध्रुव केवल 5 वर्ष के बालक थे, अतः लड़कपन के कारण वे अपने पिता तथा पर पितामह से भी बड़े साम्राज्य की आकांक्षा कर रहे थे। उनके पिता उत्तानपाद मनु के पुत्र थे और मनु ब्रह्मा के पुत्र थे। ध्रुव इन पारिवारिक सदस्यों से आगे बढ़ जाना चाह रहे थे। भगवान को ध्रुव की नादान आकांक्षा का पता था, तो फिर उन्हें किस प्रकार ब्रह्मा से भी उच्च पद प्रदान किया जा सका। भगवान ने ध्रुव महाराज को आश्वस्त किया कि वे भगवत प्रेम से विलग नहीं होंगे। उन्होंने ध्रुव को इस बात की चिंता न करने के लिए कहा कि भौतिक आकांक्षाओं के साथ ही वे महान भक्त बनने की भी महत्वाकांक्षा रखते थे। सामान्यतः भगवान शुद्ध भक्त की भौतिक ऐश्वर्य नहीं शुद्ध भक्त को भौतिक ऐश्वर्य नहीं प्रदान करते, भले ही वह उसके लिए इच्छुक हो। लेकिन ध्रुव का मामला भिन्न था। भगवान जान रहे थे कि वह इतना बड़ा भक्त है कि ऐश्वर्य के होने पर भी वह भगवत प्रेम से विचलित नहीं होगा। इस उदाहरण से यह सिद्ध हो जाता है कि अत्यंत योग्य भक्त भौतिक सुख की सुविधा के साथ ही भगवत प्रेम भी कर सकता है, किंतु यह एक विशेष दशा थी। हरे कृष्ण। क्या बोले, बात कम करना था, परंतु बात ज्यादा करवा रहे। मैं कुछ नहीं कर सकता, मैंने किया। देखिए, समझिए बात को, बहुत महत्वपूर्ण है। अभी हम लोग 7:15 पे ये बात जान रहे थे। हम लोग भिन्न भिन्न आकांक्षाएं रखते हैं, हमको ये चाहिए, हमको वो चाहिए, हमको वो चाहिए, हमको वो चाहिए। जब तक हमारी आकांक्षा, हमारा लक्ष्य इस प्रकार का नहीं है कि हमको कृष्णा चाहिए, तब तक तो कृष्णा नहीं मिलेगा। हमारा एकमात्र लक्ष्य ये होना चाहिए, हमें कृष्णा चाहिए। देखिए, बाकी सब प्राप्त करना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। लोग है ना, इस आपाधापी में लगे रहते हैं। धन कमा लो, ज्ञान कमा लो, बल कमा लो, यश कमा लो, ये कमा लो, वो कमा लो। देखते हो वो कितना कमा लिया, देखते हो वो कितना कमा लिया। समझिए, सभी की चेतनाएं हैं अलग, और जिसकी जैसी चेतना वो वैसा कार्य करेगा। सब कोई भिन्न भिन्न कार्य करते हैं, चेतना के अनुसार कार्य किए जाते हैं। सो अगर चेतना अशुद्ध हो तो अशुद्ध कार्य करेगा, शुद्ध हो तो शुद्ध कार्य करेगा। परंतु भक्ति कर पाना इतना आसान नहीं है। अगर आपकी चेतना पूर्ण शुद्ध भी है, तब भी आप भक्ति करना चाहते हैं ना,
मात्र शुद्ध चेतना से भी काम नहीं चलेगा। बोलचाल की भाषा में बोल देते हैं चेतना शुद्ध होगी तो आप भक्ति कर लीजिए, बोलचाल की भाषा में ये बोल देते हैं, आप शुद्ध हृदय के होंगे तो भक्ति कर लीजिएगा, बोलचाल की भाषा में ये बोल देते हैं। परंतु ये मात्र इतना ही नहीं है, इसके बाद भी अगर आपकी चेतना शुद्ध हो फिर भी इस भौतिक जगत में आए हैं ना, अब हरि गुरु और वैष्णव की हेतु की कृपा चाहिए ही चाहिए। अगर आप इस जगत में हैं, इस भौतिक जगत के हैं, मुक्तात्मा पहले से नहीं है, तो आप हरि गुरु और वैष्णव की हेतु की कृपा के बिना भक्ति नहीं कर सकते। ना ध्रुव महाराज पहले से ही मुक्तात्मा थे, परंतु वो एक सिद्धांत स्थापित करना चाहते थे कि हरि गुरु वैष्णव की हेतु की कृपा चाहिए। तो बलि महाराज के पोते, प्रहलाद महाराज के पर पोते और उत्तानपाद के पुत्र, उत्तानपाद कोई बहुत दिव्य स्तर नहीं है, बलि महाराज बहुत दिव्य स्तर है, प्रहलाद महाराज बहुत दिव्य पोजीशन, जिस पोजीशन पे जिस स्थान पे प्रहलाद महाराज स्थित, बड़ा दिव्य स्थान, शुद्धतम, ऐसे शुद्धतम भक्त की सेवा करना, ऐसे शुद्धतम भक्त के परिवार में जन्म ले लेना। देखिए प्लीज समझिए, सेवा बहुत प्रकार से की जाती है। एक सेवा होती है श्रवणम, जब भी वो अपने दादा और परदादा के बारे में जानते हैं तो वे सेवा कर रहे हैं, श्रवणम से सेवा कर रहे हैं। हम लोग अभी भी श्रीमद् भागवतम सुनने का प्रयास कर रहे हैं, हम श्रीमद् भागवतम की सेवा कर रहे हैं, यही सेवा होती है। उसके बाद दूसरा स्तर क्या है, ये जो श्रीमद् भागवतम के शब्द हैं ये सब तक पहुंचाइए, दो स्तर। वो श्रीमद् भागवतम में एक श्लोक भी है ना, नित्यम भागवतम से भी है, कृष्ण कृपा मूर्ति शिल प्रपात, फाइनल एग्जामिनेशन से पहले सभी को इंस्ट्रक्शन देके गए थे। डेली श्रीमद् भागवतम सुनिए। हम लोग क्या करते हैं, हम लोगों के पास टाइम नहीं रहता, हम लोगों के पास भिन्न भिन्न कार्य आ जाता है, देखिए हम गुरु की बात का पालन दो स्थिति में नहीं कर सकते, दो स्थिति में नहीं कर सकते। एक तो हम गुरु से ऊंचे हो गए तब, कहने का अर्थ है वो गुरु ही नहीं, गुरु से ऊंचा शिष्य कभी हो ही नहीं सकता। गुरु से ऊंचे होने का अर्थ क्या, कि वो गुरु नहीं थे, हम ऐसे ही गुरु मान लिए उनको। इसे क्या होता है, भक्त बहुत ही विनम्र स्वभाव के होते हैं, है ना, है? सभी को श्रेष्ठ जान लेते हैं, अमानी न मान देना, सभी को श्रेष्ठ जान लेते, परंतु आज्ञा पालन नहीं करना होता तो क्या करते हैं, निम्न किसी को श्रेष्ठ जान लिया तो बोले कि तुम तो निम्न थे। एक तो ये स्थिति, गुरु थे ही नहीं तो हम आज्ञा पालन नहीं करते। दूसरा, एक इतनी ज्यादा असमर्थता, इतनी ज्यादा असमर्थता कि चाहे कुछ भी कर ले हम श्रवणम नहीं कर पाएंगे।
इतनी ज्यादा असमर्थ, मतलब लाइफ एंड डेथ वाला सिचुएशन है कि अगर ये काम नहीं किए ना तो मृत्यु हो जाए। देखिए एक्चुअली में समझिए, अगर हम भगवत गीता नहीं सुन रहे हैं, श्रीमद् भागवतम नहीं सुन रहे हैं, चैतन्य चैतन्यमृत नहीं सुन रहे हैं, कृष्णा के शब्द नहीं सुन रहे हैं, कृष्णा का प्रेम अनुभव नहीं कर रहे हैं, अपने आप को निर्मल नहीं कर रहे हैं, अपने आप को कृष्णा के लिए और उपयुक्त नहीं कर रहे हैं, तो हम एक्चुअली में मृत ही है, डेड। जब तक हम अपना जीवन के लक्ष्य के लिए कार्य कर ही नहीं रहे हैं, मृत। शरीर तो बाद में मरेगा, हमने चेतना को पहले ही मार रखा है। आप सोच के देखिए, लोग पाप कर्म करते क्यों? कोई भी पाप कर्म करता है, आप सोच के देखिए। अब जब आपने भगवत गीता समझने का प्रयास किया, श्रीमद् भागवतम समझने का प्रयास किया, चैतन्य चैतन्यमृत भी समझने का प्रयास कर, कोई भी पाप कर्म, कोई भी कहीं पे भी विश्व में कहीं पे भी कुछ भी पाप कर्म हो रहा है, वो कर ही क्यों रहा है? क्योंकि उसने अपनी चेतना को मार रखा है। अब चाहे वो हर्ष से मार रखा हो, एक टेररिस्ट होता है तो सोचता है हम तो इसी रास्ते चलेंगे, चाहे कोई मूर्खता में मार रखा हो। दूसरे प्रकार का भी टेररिस्ट होता है, है? जो भोला भाला टेररिस्ट है ना, जिसको बोलते हैं, बोलने की भाषा में बोलते हैं, देखिए कोई उनसे संवेदना नहीं, बोलने की भाषा में बोलते हैं कि हमको मूर्ख बना लिया गया, हम तो बिना मतलब का फंस गए ना, हम तो ये करना ही नहीं चाहते थे। देखिए समझिए, इस भौतिक जगत में आए हैं तो पाप कर्म का भी फल भोगना ही पड़ेगा। कोई ऐसा एक व्यक्ति से मिला दीजिए जो शुद्ध भक्त ना हो और दिन भर में एक पाप कर्म नहीं किया, एक पाप मात्र एक, सोच के देखिए कितनी बड़ी बात बोली। कितनी बड़ी बात बोल रहा हूं, आश्चर्यचकित होने वाली बात है। एक व्यक्ति को ऐसा नहीं होगा। अब देखिए हर दिन का बताना बड़ा मुश्किल हो जाता है, उसीलिए क्या बोलते हैं, एक महीना बता दीजिए, एक साल बता दीजिए, ये तो हर दिन में बताया जा सकता है। आप जिसे पाप कर्म जानते हो वो पाप कर्म नहीं किया, जो शास्त्र पाप कर्म बोल रहा है, ऐसे तो कृष्णा का चिंतन नहीं करना, कृष्णा के कहे अनुसार कार्य नहीं करना, यही पाप कर्म। परंतु ये भक्तिमय दृष्टिकोण है, मैं तथ्यात्मक दृष्टिकोण की बात कर रहा हूं। तथ्य अनुसार भी डेफिनेटली कोई संशय मत रखिएगा, जीरो डाउट, जीरो जीरो। अगर कोई भी भक्ति नहीं कर रहा है, निश्चित रूप से पाप कर्म किया है। अगर कोई भी कृष्णा के कहे अनुसार नहीं कार्य किया, आप समझिए ना, आप समझिए, देखिए क्या है, प्रकृति जो है वो कृष्णा के कहे अनुसार चल रही है, हाँ ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो भी प्रकृति है वो कृष्णा के कहे अनुसार चल रही है। सुबह सूर्य उदय, जिसको सूर्य उदय बोलते हैं, सूर्य कभी उदय नहीं होता, सूर्य हमेशा स्थित है, ठीक, जिस पल सूर्य उदय बताते हैं उसी पल सूर्य उदय हो रहा है, सूर्यास्त हो रहा है, गर्मी कितनी हो रही है, वर्षा कितनी हो रही है, तूफान कैसे आएगा, भूकंप कैसे आएगा, कुछ भी, सब कुछ पहले से ही निर्धारित, इसमें किसी का जोड़ नहीं चल रहा। अब मूर्ता में मालूम है लोग क्या करने लग गए, आजकल साइंटिस्ट है ना, भिन्न भिन्न प्रकार का मूर्ता करते हैं, एक मूर्ता ये भी है। देखिए क्या है, साइंटिस्ट जो होते हैं ना, अंग्रेजी में एक बार बोलता हूं, पता नहीं मेरे को ऐसा लग रहा है कि अंग्रेजी में एक बार बोलना चाहिए,
दे हैव द हैबिट टू प्ले विथ गॉड, भगवान से प्रकृति से खेलने का वो स्वभाव रखते हैं, जो है। तो एक एक प्लेइंग विद गॉड ये भी है, एक्चुअली में वो प्ले करना चाहते पर प्ले कर नहीं पाते। एक एक तरीका आप लोगों को बताएं, साइंटिस्ट क्या करते हैं आप लोग जानते होंगे शायद, उसको क्या बोलते हैं, क्लाउड सीडिंग। सुना है किन किन ने सुना क्लाउड सीडिंग? यस, हरे कृष्णा, सुना है? यस नो, जल्दी बस वाई लिख दीजिए। सुना है क्लाउड सीडिंग क्या होता है? कि जहां पे बारिश नहीं होनी है परंतु बादलों में पानी भर देना और वहां पे बारिश कर देना। मेरे को पूर्ण रूप से मालूम नहीं है और मेरे को पूर्ण रूप से जानने की इच्छा भी नहीं है, आप लोग खुद ही बता दीजिएगा ऐसा है कि नहीं है। है तो यस बोल दीजिएगा। पूर्ण रूप से मालूम नहीं है, थोड़ा बहुत मैंने सुना है। आप लोग जानते हैं दुबई, दुबई करके एक जगह है, हैं? वहां पे क्या हुआ कि बारिश तो होती नहीं थी, ऐसे क्लाउड सीडिंग से वर्षा कराई गई और हुआ क्या, बाढ़ आ गया। अब दुबई के अस्तित्व को भी खतरा हो गया, उसी से हुआ था ना, क्लाउड सीडिंग से ही हुआ था ना। यस नो, हरे कृष्णा, यस सही बोल रहा हूँ ना, वन ऑफ द रीजन है ना। खेलिए खेलिए, खेल के देखिए ना, भगवान से खेलना है, प्रकृति से खेलना है, खेल के देखिए, खेलिए खेलिए, आनंद आएगा। आनंद आएगा, आनंद आएगा। बारिश कीजिए ना, रेगिस्तान में बारिश करना है, कीजिए कीजिए। आप समझिए, एक और ये प्ले विद गॉड एक और बार हुआ था जिसको हम लोग बहुत अच्छे से याद करते हैं। 2020 अगर याद करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज वही याद आता है ना, क्या था 2020 है? क्या एक और था है? जब पूरा शहर में सन्नाटा आ गया था है ना, पॉल्यूशन कम हो गया था, हम लोगों की प्रकृति होती है ना कि भगवान से खेला जाए, भगवान के नियम से खेला जाए, भगवान ने जो व्यवस्था बनाई गई है उससे खेला जाए, भगवान की व्यवस्था को अस्वीकार किया जाए, भगवान जो बोलते हम नहीं मानेंगे, शास्त्र जो बोलते हम नहीं मानेंगे, हमको अपने मन से करना है, हम अपने इच्छा अनुसार चलना चाहते हैं, हमारा खुद का जीवन है, हमारी खुद की स्वतंत्रता है। इसके बाद होता क्या है? खेलिए खेलिए, हैं? इसके बाद क्या होगा? देखिए समझिए, मैं बार बार बताता हूं, कृष्णा का एक नाम छलिया है, अगर कृष्णा को छलने जाइएगा हैं, तो छले जाइएगा, कृष्णा को छलने जाइएगा तो छले जाइएगा, कृष्णा को नहीं छल पाइएगा, कृष्णा को नहीं छल पाइएगा, लाभ नहीं है। क्यों, घाटा वाला काम क्यों करना चाहिए? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, मैं सोचा था नहीं बात करेंगे, आज बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता, इस बात को समझ लीजिए, इस बात को स्वीकार कर लीजिए, जीवन है ना इतना सरल हो जाएगा, इतना सरल हो जाएगा आप कल्पना भी नहीं कर सकते। देखिए पहले कुछ प्रश्न है, पहला प्रश्न, क्या पूर्ण दृढ़ता से कृष्णा की कही गई बातों को स्वीकारते हैं? एकदम क्लियरली बोलिए, पूर्ण दृढ़ता से कृष्णा की हर कही गई बात को स्वीकारते हैं? अपने अपने माइंड में, अपने बुद्धि, अपने दिमाग में, अपने मन में एकदम क्लियरली इस सवाल का जवाब दीजिए, थोड़ा सा भी संशय नहीं होना चाहिए। कृष्णा की हर कही गई बात को स्वीकारते हैं, हर, दूसरा
जो भी आपको भगवत विषय में ज्ञान आपको प्रदान किया जा रहा है, क्या आप इस बात को स्वीकारते हैं कि उस ज्ञान में कोई संशय नहीं है, कोई डाउट नहीं है? वो एकदम सही बोल रहे हैं। क्या पूर्ण रूप से स्वीकारते हैं कि जो ज्ञान बताया जा रहा है, चाहे गुरु के रूप में स्वीकार रहे हो, चाहे वैष्णव के रूप में स्वीकार रहे हो, परंतु पूर्ण रूप से स्वीकारते हैं? थोड़ा सा भी एक बट नहीं चलेगा, हो भी सकता है, ये मान लेंगे, ये नहीं मानेंगे, ये स्वीकार कर लेंगे, ये नहीं करेंगे, कुछ नहीं। हर एक बात जो भी बोली जा रही है क्या पूर्ण सत्य है? बस ये दो प्रश्न होते हैं। क्या ये पहला क्वेश्चन का आंसर नो क्यों था? बहुत लोगों ने नो लिखा, क्या था ये? अच्छा, पूर्णतया कृष्ण की बात को फॉलो करता है। ओके, देखिए, अगर ये दोनों प्रश्न का उत्तर है हाँ, अब फॉलो करने का अर्थ है फॉलो करने का प्रयास, फॉलो करने का अर्थ ये नहीं है पूर्ण रूप से फॉलो करना। हम लोग कभी भी पूर्ण रूप से फॉलो नहीं कर सकते। फिर से मैं क्वेश्चन को चेंज कर देता हूँ, क्या आप कृष्णा की बात, हर कही गई बात को पूर्ण रूप से फॉलो करने का प्रयास करेंगे, करते हैं? इसमें कोई संशय नहीं होना चाहिए। पहला प्रश्न ये। दूसरा, जो भी बात भगवान के बारे में बताई जा रही है वो शास्त्र सम्मत है, शास्त्र में कही गई है, पूर्ण रूप से आप स्वीकारते हैं? अगर इन दोनों प्रश्नों का उत्तर है हाँ, आपके लिए जीवन में कोई कष्ट ही नहीं है। अब आपके जीवन में कोई कष्ट नहीं है। अगर गुरु की कही हर बात को आप स्वीकारते हैं, कृष्णा की कही गई हर बात को स्वीकार करने, बार बार जब यहाँ पे स्वीकारते हैं, स्वीकारते हैं बोल रहे हैं, मानते हैं, पालन करते हैं, बार बार अर्थ एक ही है, स्वीकार करने का प्रयास करते हैं, हर बार यही बोल रहे हैं, स्वीकार करने का प्रयास। पूर्ण रूप से हम स्वीकार कैसे कर सकते हैं? अगर पूर्ण रूप से हम स्वीकार करने का प्रयास कर ले, आगे जीवन में कोई कष्ट नहीं। इसके आगे जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं है। हमारा सारा कष्ट मात्र इसी कारण है कि हम कृष्णा की कही गई बातों को नहीं स्वीकारना चाहते, गुरु की कही गई बातों को नहीं स्वीकारना चाहते। अगर मात्र इतना कर ले, जो कृष्णा कहे वो पालन कर ले, जो गुरु कहे वो पालन कर ले, बस आगे कोई कष्ट नहीं, आगे कोई कष्ट नहीं है। श्रील प्रभुपाद एक बार कभी बात कर रहे थे, नो मोर फियर। अगर हम भगवान की कई कई बातों को स्वीकार कर ले तो हमारा कोई भी डर बचेगा नहीं, इसके बाद कोई डर नहीं। देखिए, हम में शुद्धता नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं, हम में शुद्धता नहीं है। और हो सकता हम में शुद्धता कभी आए भी नहीं, परंतु अगर गुरु हम पे कृपा कर दे तो पल भर में शुद्धता आ जाएगी। इसमें एक प्रसंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को शायद बताया है, कभी कृष्ण कृपा मूर्ति श्रील प्रभुपाद से पूछा गया था कि आप हमको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दे रहे हैं, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दे रहे हैं, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तो बहुत क्वालिफाइड लोगों को मिलनी चाहिए, तो हम लोग क्या क्वालिफाई हो चुके हैं, हम लोग क्या शुद्ध हो चुके हैं?
तो श्रील प्रभुपाद बोलते नहीं, यू आर नॉट क्वालिफाइड, आप लोग क्वालिफाइड नहीं है, आप लोग शुद्ध नहीं हुए। तो सबको आश्चर्यचकित, हम लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी, हम लोग तो क्वालिफाइड ही नहीं है। श्रील प्रभुपाद इसके बाद बोलते हैं, बट बाय फॉलोइंग माय ऑर्डर्स यू हैव बिकम क्वालिफाइड। कृष्ण कृपा मूर्ति श्रील प्रभुपाद की अहेतु की कृपा के कारण, उनके कहे गए शब्दों का पालन करने के कारण वो लोग क्वालिफाइड हो गए। गुरु अपने अनक्वालिफाइड शिष्यों को भी क्वालिफाइड बना देते, जो डिजर्व नहीं करते हैं भगवत धाम जाना, उनके लिए भी मार्ग प्रशस्त कर देते। परंतु कब? जब शिष्य गुरु को स्वीकारते हैं तब, शिष्य गुरु को स्वीकारेंगे तब। शिष्य गुरु की पोजीशन को स्वीकारेंगे तब, अंतिम में तो गुरु ही स्वीकारते, परंतु शिष्य गुरु की पोजीशन को स्वीकारें, गुरु की कही गई बातों को स्वीकारें। बस हमको दो ही तो बात स्वीकारनी होती, हमारे परम लक्ष्य कृष्णा है, कृष्णा की कही गई बातों को, हर कही गई बातों को स्वीकारेंगे, और गुरु हमें शुद्धतम मार्ग पर ले जाए, बस इतना ही स्वीकार। इसके बाद मैं चैलेंज करता हूं, गारंटी से बोलता हूं, किसी में लेश मात्र का द्वेष नहीं रहेगा। अगर कोई ये बस दो चीजों को कर ले, बहुत ही सरल है। कृष्णा ने भगवत गीता में बोला है, जब भी शास्त्र का बात आ जाए, भगवत गीता में ये बोला है, श्रीमद् भागवतम में ये बोला है, चैतन्य चैतन्यमृत में ये बोला है, तो आप शांत हो जाए। बोला है तो वही सही है, हमको पहले से मालूम था, पर ठीक है अगर ये बोला है तो यही सही है, मेरे को नहीं पता। अगर गुरु कुछ बात बोल दें, हम कितना भी विरोधी सोच क्यों ना रखते हो, अगर गुरु ने बोला है साफ बात है, हम गलत सोचते होंगे, गुरु ही सही बता रहे, हमको नहीं समझ में आया, पता नहीं क्यों ऐसा बोले, पर सही तो वही बोल रहा हूं, बस इतना सही। अब कोई परेशान कर ही नहीं सकता, कुछ भी हो जाए। ध्रुव महाराज ने यही किया था, नारद मुनि की कही गई बात को स्वीकार कर लिया था, और लक्ष्य भगवान को रख लिया था। सोच के देखिए कितना क्लियर है। दो चीजें बोले थे ना, पहला लक्ष्य भगवान, भगवान की कही गई बातों को स्वीकारते, भगवान को स्वीकारते, उनने बोला हां स्वीकारते। दूसरा गुरु की कई बातों को स्वीकारते हैं, बोले हां स्वीकारते हैं, नारद मुनि ने बोला इस तरीके से तप कीजिए, यज्ञ कीजिए, हम करेंगे। अगर ये कोई भी कर ले, गारंटी है, मतलब लेश मात्र का संशय नहीं है कि जीवन के लक्ष्य को प्राप्त कर ले। है ना, देखिए स्थिति कैसी होती है ना, लोग स्वीकार करना नहीं चाहते, लोग भगवान की, देखिए आप भौतिक जगत में जाकर के बात कीजिए, बोलिए भगवान ने भगवत गीता में ये बात बोली है, लोग देवी देवता की पूजा भगवान में ही निहित जानेंगे क्या, कि भगवान की पूजा कर लिया तो देवी देवता की पूजा अपने आप हो गई, जानेंगे क्या? जानेंगे, आप लोग आंसर खुद ही जानते हैं, जानेंगे। नहीं जानेंगे ना, फिर भी अपनी स्वतंत्रता लगाएंगे ना। स्थिति कैसी है, लोग स्वीकार नहीं करना चाहते। शुद्ध ज्ञान तो मिल जाएगा परंतु स्वीकारेंगे नहीं। तो पहला तो यह है कि भगवान की स्थिति को नहीं स्वीकारेंगे,
और दूसरा गुरु की स्थिति को नहीं स्वीकारेंगे। गुरु कोई मार्ग बता देंगे, इस मार्ग पे चलो, इस मार्ग पे तो चलेंगे, परंतु दूसरा मार्ग भी तो बहुत अच्छा है ना, बाकी लोग भी तो बहुत अच्छे हैं, चल लो दूसरे के मार्ग पे चल लो, तीसरा मार्ग भी अच्छा है, हमको तो समझ में नहीं आ रहा कौन से मार्ग पे चले, तो क्या आपको गुरु की बात को स्वीकारना नहीं है? देखिए होता मालूम है कैसे है? जैसे एक ऐसे ही एक सिचुएशन ले रहा, देखिए अगर हमारा जैसे ध्रुव महाराज ने तो करके सिद्ध करके दिखाया, उनका लक्ष्य कृष्णा थे, उनका लक्ष्य भगवान के पास जाकर के न्याय मांगना था, वो ऐसा दिखाए। हमारा लक्ष्य अगर कृष्णा होंगे ना, श्रीमद् भागवतम याद कीजिए, अगर लक्ष्य भगवान होंगे तो भगवान इस प्रकार की स्थिति बना देंगे कि हम भगवान की भगवान को स्वीकार कर, भगवान इस प्रकार की स्थिति बना लें। हम में क्वालिफिकेशन नहीं होगा, भगवान गुरु प्रदान कर देते हैं, भगवान वैष्णव प्रदान कर देते हैं, भगवान शास्त्र प्रदान कर देते हैं, भगवान हर कुछ प्रदान कर देते हैं। आप लोग देखिए, आप भक्ति करना चाहते हैं तो उस प्रकार का इन्वायरमेंट प्रदान कर देते हैं ना आपको, और अगर आप किसी दिन सोचते हैं कि हम भक्ति ना करें तो उस दिन वैसा इन्वायरमेंट हो जाता है, किसी दिन ऐसा मन कर जाए कि हम सल्ला माला ना करें तो हो जाता है ना, दिन भर में टाइम नहीं मिलता ना, और अगर सोचें कि हमको सल्ला माला करनी है किसी प्रकार से हो जाए, आज दिन बड़ा खराब है परंतु किसी प्रकार से हो जाए, भगवान उस प्रकार की स्थिति बना देते हैं कि आप सुल्ला माला कर ले। यस नो, सबने एक्सपीरियंस किया है? है? किया ना? आप जैसा चाहेंगे भगवान वैसी स्थिति बना देंगे, बताइए इससे ज्यादा कृपा भगवान और क्या करे, इससे ज्यादा कृपा और क्या करे। आप चाहेंगे क्लास अटेंड करना तो भगवान वैसी स्थिति बना देंगे, आप चाहेंगे क्लास नहीं अटेंड करना तो वैसी स्थिति बना देंगे। हाँ डेफिनेटली, हम लोगों ने द्वेष फैलाया हुआ है, हम लोगों की जो बुराइयां हैं, जो कला है, उसके कारण ऐसा होगा है? जैसे आज का कोर्ट भी क्या बताऊंगा, एक मिनट रुकिए, आज का कोर्ट क्या है जब कृष्ण कष्ट देते हैं तो एक भक्त उसे गंभीरता से नहीं लेता, वो सोचता है यह कृष्ण की कृपा है कि उन्होंने मुझे कष्ट दिया। भक्त कभी भी कष्ट को कष्ट के रूप में नहीं देखता, वह कृष्ण की कृपा, वह कृष्ण की कृपा है, वह एक भक्त की दृष्टि है, वह उस पुत्र के समान है जो पिता को भली भांति जानता है, यदि पिता थप्पड़ भी मारे तो पुत्र कभी विरोध नहीं करता, वह जानता है यह मेरी भलाई के लिए। इसी प्रकार जब कृष्ण द्वारा कष्ट दिए जाते हैं तो एक भक्त कभी उद्विग्न नहीं होता। ये कब होता है? जब हम भगवान की स्थिति को स्वीकार, नहीं तो हम क्या करते हैं, हमको कष्ट आएगा हम बोलेंगे हम जाते हैं देवी देवता के पास, अरे बड़े आसानी से दे देते हैं, हमको घर की शांति चाहिए थी बहुत आसानी से दे दी, हमने एक यज्ञ करवाया था है? एक हफ्ता व्रत किया था, घर एकदम शांत, बहुत दिक्कत हो रहा है, ये कब है? जब आपको आपका लक्ष्य चाहिए, आपको कृष्णा नहीं चाहिए, आपको प्रेम नहीं चाहिए, आपको आपका लक्ष्य चाहिए, जी दीजिए, आपको प्रेम चाहिए होगा तो कृष्णा के पास आ जाइएगा, है ना? इसीलिए बारंबार आप
कृष्णा की स्थिति को स्वीकारते हैं, गुरु की स्थिति को स्वीकारते हैं? अगर हाँ तो फिर कष्ट खत्म, ध्रुव महाराज का कष्ट खत्म हो गया, बाकी लोगों का कष्ट खत्म नहीं होता है। भौतिक जगत में लोग सड़ते क्यों हैं, लोग संघर्ष क्यों करते हैं? क्योंकि कृष्णा को नहीं स्वीकारते, गुरु को नहीं स्वीकार। अब समझिए, आप कृष्णा को स्वीकारिएगा तो श्रीमद् भागवतम के अनुसार गुरु प्रदान कर दिए जाएंगे, अब गुरु को स्वीकारिएगा तो फिर कृष्णा प्रदान कर दिए जाएंगे। समझ रहे? आप कृष्णा की स्थिति को बस स्वीकार कर लीजिए कि कृष्णा भगवान है, है? थोड़ा देखिए, हम लोग तो, आप लोगों ने खुद भी एक्सपीरियंस किया होगा, देवी देवता की भक्ति के साथ भी कृष्णा की उच्च स्थिति या कृष्णा से थोड़ा सा भी प्रेम आपने अनुभव किया होगा तो डेफिनेटली आपके साथ ये अनुभव रहा होगा कि आपको गुरु प्रदान कर दिए गए होंगे। हर किसी के साथ होता, हम पूर्ण शुद्ध नहीं हो पाएंगे और कृष्णा वो क्वालिफिकेशन भी नहीं रखते। हम मात्र इतना बोल दें, हमारा दिल कृष्णा के लिए भी धड़कता है तो कृष्णा उसे सुनते हैं, हमारा दिल कृष्णा के लिए ही धड़कता है। अगर हम बस इतना सा सोच लें, हमारा दिल कृष्णा के लिए भी धड़कता है, बाकी लोगों के लिए भी धड़कता है, कृष्णा के लिए भी धड़कता है, तो कृष्णा ये सोचते हैं, ये देखो ये मेरा पुत्र है, मेरा संतान है, मेरे से द्वेष करके आया था, परंतु अब क्या बोल रहा है, हमारा दिल कृष्णा के लिए ही धड़कता है। और फिर कृष्णा क्या करता है, गुरु प्रदान कर देता है, बोले तुम अपना द्वेष वाली स्थिति में तो आओगे नहीं, अरे ये लो गुरु लो, अब इनकी बात का पालन करो, चलते हैं, चले आओ है? ऐसे वो सीढ़ी लगा देते, गुरु सीढ़ी लगा देते है, उस सीढ़ी पे पैर रखो, चलते चलते चलते। गुरु क्या बोलेंगे, कृष्णा का नाम जपो, गुरु क्या बोलेंगे, कृष्णा का श्रवण करो, कृष्णा के पास टाइम का श्रवण करो, गुरु क्या बोलेंगे, कृष्णा के नाम का प्रचार करो, गुरु क्या बोलेंगे, कृष्णा के लिए सेवा करो, गुरु यही तो बोलेंगे। और ये वो सीढ़ी है जहां जिससे आप कृष्णा तक पहुंच जाएंगे। तो ध्रुव महाराज ने देखिए क्या किया, उस समय तो ऑस्टेरिटी करने का स्थिति था, लोग ऑस्टेरिटी कर सकते थे, आज नहीं करते। अभी एकादशी का व्रत आ रहा है सैटरडे को, है ना, है? पिछले बार की स्थिति मालूम है ना, थर्सडे है, कल फ्राइडे, परसों सैटरडे, पिछले बार याद है ना क्या हुआ था, है? निर्जला, है? लोग निर्जला नहीं कर पाते, क्या ऑस्टेरिटी करेंगे। क्या त्याग करेंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे, क्या कर लेंगे हम कृष्णा के लिए। तो ध्रुव महाराज ने तो कितना कुछ किया, सांस भी रोक ली। हम तो एक दिन जल फल बिना नहीं रह सकते, अन्न बिना नहीं रह सकते, इसीलिए जरूरी ये है कि हम आज्ञा पालन करके अपने आप को शुद्ध बनाने का प्रयास करें, अहेतु की कृपा के लिए आश्रित रहें, या अहेतु की कृपा हम पे बरस जाए, हम पे किसी प्रकार से अहेतु की कृपा बरस जाए, कुछ ऐसा हो जाए अहेतु की कृपा बरस जाए। और अगर अहेतु की कृपा बरस जाए तो हम भक्ति कर लेंगे। ये हमारी स्थिति मालूम है कैसे, हमारी स्थिति वो स्कूल में जाने वाले बच्चे की तरह, फाइनल एग्जामिनेशन से पहले
फाइनल एग्जामिनेशन जैसे ही बोलते हैं दिमाग नहीं वो वाला फाइनल एनुअल एग्जामिनेशन है स्कूल में एनुअल एग्जामिनेशन एनुअल एग्जामिनेशन से ठीक पहले क्या होता है हर हर साल में एग्जाम होता है बहुत बार आप लोगों के साथ हुआ होगा बहुत बार हुआ होगा एग्जाम से ठीक पहले कोई एक विषय है समझ में नहीं आ रहा लग रहा है कि ये पता नहीं कब हम सुने ही नहीं है ये क्या है इसके बारे में हम जानते ही नहीं है ये टॉपिक क्या है ये भी चैप्टर है क्या ये एक विषय भी है क्या ये क्या लिखा हुआ है और उसके बाद स्थिति होती है कि कोई हमें किसी प्रकार से समझा दे हम समझ जाए तो एग्जामिनेशन में लिख करके आ होता नहीं होता है बहुत बार होता है ना ये क्या है हमको तो पता ही नहीं है मालूम ही नहीं है क्या है आप लोग के साथ अकेले के साथ नहीं है बड़े बड़े साइंटिस्ट जब डिस्कवरी करते रहते हैं ना फाइनल मोमेंट तक वो सोचते हैं ये क्या है ये क्या हो गया किसी प्रकार से ऐसा हो जाए कि ये ठीक हो जाए तो मेरा काम हो जाए इतने सारे उसको क्या बोलते हैं सैटेलाइट इतने सारे सैटेलाइट लॉन्च होते हैं परंतु उसमें एरर का इतना ज्यादा चांस होता है कहीं से भी कुछ भी एरर हो जाता है हर बार जब भी कुछ भी लॉन्च होता है चाहे कहीं से भी होता है अंतिम में दे आर होपफुल वो होप करते हैं कि ठीक हो जाए अगर एक भक्त होप करे तो वो अंधविश्वासी हो जाता है भौतिक जगत वाले ऐसा बोलते हैं और एक साइंटिस्ट होप करे तो वो विश्वासी हो जाता है, है? जबकि कृष्णा ये इंश्योर करते हैं ये साफ साफ बोलते हैं कि एक भक्त को जो जरूरत होती है मैं प्रदान करता हूं है? जो मालिक है वो स्वयं बोल रहा है अरे चिंता मत करो मैं हूं मैं देख लूंगा तुम मेरे पास आ जाना मैं देख लूंगा बोलते हैं जो मेरे शरणागत हो जाए समस्त पापों से मुक्ति देता हूं जो मालिक है जो स्वामी है वो इंश्योर कर रहे हैं आपको कोई दिक्कत नहीं आ जाओ फिर बोलते हैं मेरे जो शाश्वत लोक आता है उसके बाद वापस नहीं जाना होता साफ साफ इंश्योर कर रहे हैं साफ बता रहे परंतु एक जो नॉन डिवोटी होता है वो भगवान के दिए गए अश्योरेंस को भगवान के दिए गए भरोसे को स्वीकारता नहीं है ना नहीं स्वीकार भौतिक नशे में जीना है भौतिक कार्य करना ध्रुव महाराज ये स्थापित करते हैं कि भगवान के पास अगर हम फलप्रद कर्म करने के लक्ष्य से भी चले जाएं परंतु ये कब बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये कब इसीलिए बोलते हैं फलप्रद मत कीजिए बोले ध्रुव महाराज तो फलप्रद किए हमको फलप्रद करने से रोकते हैं हमको भी फल चाहिए हमारी भी इच्छाएं हैं हम क्यों नहीं मांग सकते ध्रुव महाराज कृष्णा से मांगे ना उसमें क्या गलती है हम कृष्णा से नहीं मांग सकते आप तो हमेशा मना करते
कृष्णा से फलप्रद मत मांगिए। क्यों नहीं मांगे हम? हमको जरूरत है, हम कृष्णा से मांगेंगे। हमारी स्थिति खराब है, हमारा ये है, हमारा वो है, हमारा वो है, हमारा वो है, फलप्रद मांगेंगे। आप समझिए क्या गड़बड़ हो जाएगा। ध्रुव महाराज तो है शुद्ध भक्त, अगर कृष्णा प्रदान नहीं करेंगे तो वो तो क्या करेंगे, सांस भी रोक लेंगे, और फिर भी प्रदान नहीं करेंगे तो वो तो समाधि में भी चले जाए। बाय द वे वो समाधि के स्तर में थे जब सांस रोके हुए थे। समाधि मतलब जिसको हम भौतिक जगत में शरीर त्याग बोलते, उस स्थिति में भी चले जाएंगे। परंतु आश्रित भगवान पे ही रहेंगे। हमारे साथ प्रॉब्लम क्या है ना, कि अगर कोई भगवान की भक्ति कर रहे हैं और भगवान फल प्रदान नहीं कर रहे, हमको फल चाहिए, हमारा लक्ष्य क्या है कि हमारा घर में शांति रहे, हमारा लक्ष्य क्या है हमारा पति अच्छा रहे, हमारा लक्ष्य क्या है धन आ जाए, हमको गाड़ी आ जाए, हमको बंगला आ जाए, हमको ये आ जाए, हमको वो आ जाए, हमारा लक्ष्य क्या है फलप्रद। अब कृष्णा नहीं प्रदान करेंगे, कोई और प्रदान करेगा, हम उसके पास चले जाएंगे। आपका लक्ष्य क्या है? फल। फल कृष्णा प्रदान नहीं कर रहे हैं, जैसे क्या है, सपोज कीजिए, आजकल होता है ना कैसा, अगर सपोज कीजिए मेरे को सबसे अच्छा आम खाना है ना, सबसे अच्छा आम खाना है। अब वो आम जहां मैं रह रहा हूं वहां पे अवेलेबल नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, ऑनलाइन ऑर्डर करूंगा, मंगवा लूंगा, जहां पे है वहां से मंगवा लेंगे, है ना, लोग करते हैं ना है? तो अगर भगवान के फल नहीं मिलता तो देवी देवता की भक्ति करेंगे, और मात्र देवी देवता ही नहीं, जिसकी भूत प्रेतों की भी भक्ति करने लोग जाते नहीं है क्या? आप लोग जानते नहीं है किसी ऐसे को? नहीं जानते जिसका जिसका इतना संघर्ष रहा कि घर में एकदम कला हो गया, और उसके बाद क्या किया, भूत प्रेत का भी पूजा करवाने के लिए, जिस जो भी होता है वो भी करवाने के लिए चल दिए थे, ऐसे किसी को नहीं जानते? जानते नहीं जानते? यस जानते। कला के कारण, परेशानी के कारण भूत प्रेत के पास भी चले गए है? उनको तो कष्ट से निवारण चाहिए। अरे अपने घर में नहीं कराया, किसी ऐसे को जानते हैं? अपने घर की बात नहीं कर रहा, किसी को भी जानते हैं? लोग क्या, लोग तो फल पाना चाहते हैं। अब जब फल पाना चाहते हैं तो कृष्णा थोड़ी ना चाहते हैं। कृष्णा बड़े पर्टिकुलर है, एकदम क्लियर है, साफ साफ भगवत गीता में इसीलिए तो बोल दिया, देवी देवता को चाहोगे तो देवी देवता के लोग जाओगे, भूत प्रेतों को जाओगे तो भूत प्रेतों के लोग जाओगे, मुझको चाहोगे तो मेरे पास आओगे, एकदम साफ बोले। अब लोग क्या करेंगे, लोग करेंगे देवी देवता, और बोलेंगे कृष्णा मिल गया। लोग करेंगे भूत प्रेत, और बोलेंगे कृष्णा मिल गया। कैसे मिलेंगे? कृष्णा की कई कई बातों का पालन नहीं करेंगे, गुरु की कई कई बातों का पालन नहीं करेंगे, और बोलेंगे कृष्णा मिल गया। कृष्णा कैसे मिलेंगे? कृष्णा कैसे मिलेंगे? कृष्णा ऐसे नहीं मिलेंगे। कृष्णा तो तब मिलेंगे जब आप कृष्णा की कही गई बातों का पालन। मैं आपको सारी बातों को और क्लियरली बस समराइज कर देता हूं, सारी बातों को एक ही लाइन में सारी बात। अगर आप कृष्णा की कही गई बात का पालन करेंगे तभी कृष्णा मिलेंगे। अगर आप कृष्णा की कही गई बात का पालन करेंगे तभी कृष्णा मिलेंगे। अब बोले प्रभु जी, गुरु गुरु की कही गई बात स्वयं कृष्णा ने बोला है, 4.34 पढ़िए भगवद गीता,
कृष्णा ने क्या बोला है? कृष्णा ने बोला है कि आप खुद से भगवान के बारे में जान सकते हैं, मेरे बारे में जान सकते हैं। कृष्णा ने बोला है क्या? कृष्णा ने नहीं बोला। आप अगर कृष्णा की कही गई बातों का पालन करेंगे तभी कृष्णा को प्राप्त कर सकते हैं, नहीं तो नहीं, नहीं तो नहीं। नहीं तो संघर्ष कीजिए, संघर्ष तब तक जब तक आपका एक्सेप्टेबिलिटी हो जाएगी, जब तक आप पूर्ण रूप से कृष्णा की बातों को एक्सेप्ट करने लग जाए। दूसरी बात, एक और बहुत कड़वी बात है, हर किसी को तब तक संघर्ष करना पड़ेगा जब तक वो कृष्णा की कही गई कृष्णा की कही बातों को पूर्णतया पालन नहीं करे। अब देखिए, पूर्णतया पालन कर पाना हमारे लिए संभव नहीं, हम कैसे पूर्णतया पालन करें, परंतु पूर्णतया पालन करने का हृदय रखना ये तो हमारे संभव है, ये तो हमारे हाथ में है। अब हम समझिए प्रोसेस कैसा होता है, हम हृदय रखेंगे, गुरु सामर्थ्य देंगे, हम क्वालिफाई हो जाएंगे। जैसे कृष्ण कृपा मूर्ति श्रील प्रभुपाद बोले थे, यू आर नॉट क्वालिफाइड बट बाय फॉलोइंग माय ऑर्डर्स यू हैव बिकम क्वालिफाइड। हम हृदय रखेंगे, गुरु सामर्थ्य प्रदान करेंगे, हम क्वालिफाई हो जाएंगे, हम कृष्णा के पास चले जाएंगे। हरे कृष्ण। आई होप सभी को एकदम क्लियरली समझ में आया। ये जो लास्ट वाला पॉइंट है ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है ना। आज सरलतम विधि जाने। आई नो बहुत सारे लोग कनेक्ट नहीं कर पाए, बहुत ज्यादा कुछ कनेक्ट नहीं कर पाए, मे बी थोड़ा डिफिकल्ट रहा होगा, परंतु इससे सरल तरीके से मैं क्या बताऊं मुझे नहीं समझना। एकदम सरलतम शुद्धतम ज्ञान है। कृष्णा तक पहुंचने का सरलतम मार्ग है ना। और अगर ये नहीं स्वीकार कर सकते तो फिर तो करते रहिए संघर्ष, आपको कोई नहीं बचा सकता। परंतु देखिए हमारा कार्य है कि अगर कोई संघर्ष भी कर रहा हो तो हम उनके साथ रहें, हम सभी के साथ रहें, हम लोग सभी की मदद करते रहें, निरंतर रूप से मदद करते रहें। हम मदद इसलिए ताकि वो जीवन का जो लक्ष्य है उसको प्राप्त करें, इवेंचुअली जो जीवन का लक्ष्य है उसको प्राप्त करें। चलिए तो करते हैं वैष्णव प्रणाम मंत्र। अश्लीषा माता जी, हरे कृष्ण। हरे कृष्ण गुरु जी। वांछ कल्प तरुभ्यश्च परीतानामावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। कृष्ण कृपा मूर्ति श्रील प्रभुपाद की जय। जय भगवद गीता श्रीमद् भागवतम चैतन्य चैतन्यमृत की जय। जय सभी भक्तों की जय। हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे राम हरे राम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा राम राम हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा आई होप सभी को समझ में आया हो। अगर किन्हीं को कोई भी बात नहीं समझ में आया तो बारंबार पूछ सकते हैं। आज की क्लास बहुत ज्यादा स्पेशल थी, बहुत ज्यादा स्पेशल थी।
बहुत सारे रास्तों से चल चला करके समझे कि लक्ष्य क्या है, समझे कि सरलतम मार्ग क्या है, समझे कि क्या करना पड़ेगा, समझे कि हम वो करके कहां पहुंचेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लोग अच्छे से इस बात को समझ जाए। किन्हीं की कोई भी जिज्ञासा हो प्लीज पूछिएगा, प्लीज पूछिए। मैं बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ, आप पूछते रहिए, जितनी बार पूछना पूछिए, जितनी बार जो जो भी पूछना है पूछते जाइए, परंतु कृपया रास्ते को स्वीकार कर लीजिए, लक्ष्य को स्वीकार कर। आप तो वही है, रास्ता मैं बता रहा हूँ, लक्ष्य मैं बता रहा हूँ। फिर से वही बात, गुरु का कार्य ये नहीं कर, गुरु का कार्य ये नहीं है कि हमको हमारा मार्गदर्शन करे, गुरु का कार्य ये है कि वो हमको अपने राह पर ले, है ना। तो बता दिया रास्ता क्या है, बता दिया लक्ष्य क्या है, चलिए चलिए हैं सबको, चलिए चलिए भगवत धाम की तरफ, चलिए कृष्णा की तरफ। कृष्ण कृपा मूर्ति श्रील प्रभुपाद के एक बुक का नाम था ऑन द वे टू कृष्णा, है ना, कृष्णा की ओर। यही है, हरे कृष्ण। यस, किन्हीं की कोई जिज्ञासा है, कुछ पूछना है? हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा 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 हरे हरे। तरीके से न कर रहा हो बट कृष्णा सेवा कार्य में थोड़ा सा भी योगदान देता हो तो उस पर गुरु कृपा होती है क्या? देखिए क्या होगा कि मैं इसको और अच्छे से रख देता हूं ना, और सरलता से रख देता हूं। कृष्णा की बात को स्वीकार नहीं कर रहा है परंतु कृष्णा सेवा में कार्य कर रहा है। अब कृष्णा सेवा में कार्य कर रहे हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, कौन सा सेवा? गुरु के कहे अनुसार अगर बोनाफाइड, बोनाफाइड को हिंदी में क्या बोलेंगे, कोई हिंदी में लिख दीजिए, अगर कोई बोनाफाइड गुरु है प्रमाणिक, हाँ अगर कोई प्रमाणिक गुरु है ठीक है, और आप उसकी बातों का पालन करके कार्य कर रहे हैं, उसकी बातों का पालन करके सेवा कर रहे हैं, होगा क्या कि जब सेवा कर रहे हैं ना
हो सकता है कि आप इमीडिएटली शुद्ध ना हो रहे हो, परंतु जैसे ही आपने सेवा कर ली, जैसे ही सेवा कर ली, अपने आप को आपने कृष्णा के और निकट करने के लिए एक प्रयास कर दिया। रेयर एक्सेप्शन ऐसा होता है, रेयर एक्सेप्शन में एकदम क्लियरली बोल रहा हूं, रेयर एक्सेप्शन ऐसा होता है कि कृष्णा की भक्ति नहीं करे, गुरु की आज्ञा का पालन कर रहे हैं। गुरु ने, देखिए गुरु तो हमेशा यही बोलेंगे कि आप अपना चैंटिंग कीजिए, कृष्णा के बाद में श्रवण कीजिए, परंतु ऐसा पास टाइम में हम लोगों ने कृष्ण कृपा मूर्ति शिल प्रपात के साथ भी देखा। शिल प्रपात साफ साफ बोलते हैं कि अगर कोई मेरा बुक को पब्लिश करा देगा तो मैं उसे भगवत धाम ले जाऊंगा। ये कोई बोलने की बात नहीं, अगर उनने बोला है मतलब ये सही है। तो रेयर एक्सेप्शन में ऐसा होता है कि हम बस सेवा करें तो भगवत धाम भी जा सकते हैं, परंतु वो बहुत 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 रेयर होता है, बहुत रेयर होता है। होता यही है कि अगर आप सेवा कीजिएगा ना तो अपने आप शुद्धि आएगा, और शुद्धि आएगा तो स्वीकारिता आएगा, स्वीकारिता आएगा तो अपने आप भगवान का नाम लेने लगेंगे, भगवान के बारे में श्रवण करने लगेंगे, नवविधि भक्ति में से किसी एक तरीके से भक्ति करने लगेंगे। और धीरे धीरे क्या होगा, धीरे धीरे फिर वो स्वीकारिता आएगा श्रवणम का, और धीरे धीरे स्वीकारिता श्रवणम का आएगा, श्रवणम के बाद समर्पण आएगा, समर्पण के बाद शुद्ध भक्ति होगी, शुद्ध भक्ति के बाद कृष्णा प्राप्ति होगी। एक्सप्लेन हुआ क्या? हरे कृष्णा, एक्सप्लेन हुआ सभी को समझ में? बहुत लोग ऐसा करते हैं, और मैं चाहता हूं, देखिए क्या है, बहुत लोग 11 रुपए वाला है ना एकादशी का, आपके जितने भी संबंधी हो उनसे कम से कम इतना करवाइएगा, ठीक है? हो सकता है इस बार नहीं करेंगे तो नेक्स्ट बार करेंगे। क्या कीजिए, इस सभी को बोलिए कि आप 11 रुपए तो दान दे सकते हैं ना, बुक डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, और मेरा नहीं, हिज होलीनेस जय पता कृष्ण महाराज का, उनके नाम पे दिया जा सकता है ना। और कुछ भी दान ना करें, ये करें, बाकी अगर वैष्णव सेवा करनी है मेरे को पैसा दें, अगर प्रसाद डिस्ट्रीब्यूशन कराना है मेरे को पैसा दें, प्रूफ चाहिए कि कैसे हो रहा है, मैं करने के लिए तैयार हूं, ठीक है? तो प्लीज सभी को रिक्वेस्ट कीजिए। क्या होगा कि ये सब करने से ना धीरे धीरे सब शुद्धि में लग जाएंगे। आप लोग देखे होंगे कि मैं कभी भी धन के लिए, मेरे को इनफैक्ट कोई मैसेज मेरे को टाइप करके देते हैं, मैं ग्रुप पे भेजना चाहता हूँ, पता नहीं क्या करें, मेरे को बड़ा अनकंफर्टेबल लगता है जब भी मैं धन की बात करता हूँ। आप लोगों ने पहले भी देखा होगा, मेरे को कभी ऐसा नहीं होता कि धन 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 करें, परंतु समझिए कुछ कार्य धन से ही हो सकता है, लक्ष्मी से ही हो सकता है, है ना? अब जैसे डॉक्टर को दिखाना है तो डॉक्टर तो धनी मांगेगा ना, दवाई चाहिए, दवाई के लिए तो धनी चाहिए ना, है ना? उसका तो कोई अल्टरनेट नहीं है। प्रसाद डिस्ट्रीब्यूशन कराना है तो प्रसाद, ठीक है प्रसाद तो आध्यात्मिक है, परंतु धन से ही तो क्रैक किया जा सकता है ना, धन से ही तो खरीदा जा सकता है ना, तो उसके लिए अब कुछ किया नहीं जा सकता। लोगों को बड़ा संशय होता है कि हम धन दे देंगे, धन का क्या यूज आएगा, क्या नहीं आएगा, है ना? 50 तरीके की बातें सोचने लग जाते हैं, एक बार धन दिया उसके बाद सोचने लग जाएंगे 50। अभी जब आप बोलेंगे ना, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, बोलेंगे कि हिज होलीनेस जय पता कृष्ण महाराज के लिए, जैसे ही बोलेंगे ना बहुत लोग ऐसा सोचने लग जाएंगे, अच्छा ये भी एक बिजनेस होगा, है ना, 11 रुपए से ही बिजनेस स्टार्ट हो रहा है, है? बहुत लोग ऐसा करेंगे, ठीक है। आप बताइए कि हिजुलिनेश पता का समय महाराज कौन है, क्या करते हैं, परंतु जब दे रहे हैं तो मेरे को हर एकादशी को चाहिए, हर एकादशी को, ठीक है? अब एकादशी को नहीं पता होगा, एकादशी को तो महीने में 2 बार चाहिए, कोशिश यही करना हर एकादशी को चाहिए। एकादशी को दान करना भी बहुत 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 मर्सीफुल होता है ना, उसी लिए कोशिश क्या कीजिए। मैं सभी को रिक्वेस्ट करता हूँ जो मेरे को भी कभी भी दान देते हैं, एक्चुअली मैं दान उसको दान नहीं जानना चाहिए, वो सेवा होती है, जिस प्रकार से कोई भी तरीके से हम सेवा करते हैं, तो मैं बस यही रिक्वेस्ट करता हूँ एकादशी को जरूर किया कीजिए,
क्योंकि मेरे में तो कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, मैं नहीं देखता, परंतु कृष्णा तो देख रहा ना, कृष्णा तो आपका हृदय देख रहा ना कि आप किस लिए कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उसी लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, वही है। हरे कृष्ण, यस, आई होप क्लैरिटी आई हो। मैं मालूम है कि आप पिछले बार से जब से बात हुआ तब से सोच रहा हूँ कि किस तरीके से लोगों को बोले, क्या बोले। लोग है ना, लोग आप समझिए, बहुत सारे लोग हैं जो भौतिकता में डूब गए हैं, अब कुछ काम नहीं करना चाहते, किसी प्रकार से कृष्णा की सेवा नहीं करना चाहते, न धन न न श्रम, किसी प्रकार से नहीं करना चाहते। अरे कुछ तो कर दीजिए, जो आपने प्रश्न पूछा ना उसी का आंसर, कुछ भी कर देंगे धीरे धीरे स्वीकृति आ जाएगी उनमें, फिर स्वीकार करने लगेंगे, फिर भक्ति करने लगेंगे, फिर समर्पण करेंगे, फिर शुद्ध भक्ति करेंगे, फिर कृष्णा प्राप्ति करेंगे। तो ये है तो उल्टा तरीका, परंतु भौतिक जगत में लोग इस प्रकार भी स्वीकारते हैं, है ना। अब देखिए ना, सीधे तरीके से कितने लोग स्वीकारते हैं, बोले गुरु की आज्ञा अनुसार चलिए, कितने लोग चलना चाहेंगे, है? उल्टा बोले कि आप धन दे दीजिए, बोले ठीक है धन ही चाहिए ना, ले लो भाई, बहुत लोग बोलेंगे ले लो, है ना। हो सकता है इसी से वो धीरे धीरे शुद्धता के मार्ग पर चलने लगे, और डेफिनेटली अगर कोई एक रुपए भी दान करेगा ना भगवत सेवा में, तो उसका लाभ तो परमानेंट होगा, ना सिर्फ इस जन्म, हर जन्म उसका लाभ होगा। ठीक है, कृष्णा के लिए अगर एक रुपए भी सेवा में लगाए, सब कुछ कृष्णा का ही है, कृष्णा के लिए लगा रहे, पर अगर एक रुपए भी लगा दे तो उसका जन्म जन्मांतर बेनिफिट है। ठीक है, आई होप क्लैरिटी हो, है ना। यस, हरे कृष्णा। और किन्हीं की कोई जिज्ञासा? बाय द वे मैं बता देता हूँ, विपुल प्रभु जी का मैसेज आया था, विपुल प्रभु जी कुछ इमरजेंसी में है, तो नहीं उनका उनकी तबीयत एकदम ठीक है, परंतु हाँ उसी कारण वो क्लास नहीं ज्वाइन कर पाए। हरे कृष्णा गुरु जी, वृंदावन वृंदावा। माता जी कुछ बोलना चाह रही हैं क्या? जिज्ञासा मेरी थी। हाँ माता जी, बस बस 30 सेकंड्स मेरे को एक बार दे दीजिए। हरे कृष्णा गुरु जी, वृंदावन में अगर फर्स्ट टाइम आए तो क्या करना चाहिए, बता करके आना चाहिए, पहले बता दीजिएगा मेरे को। हाँ ठीक है, उसके बाद। हाँ यस, हंसा माता जी बताइए। जी मैं ये पूछ रही थी, मतलब मेरी ये जिज्ञासा थी, मैंने कहीं पढ़ा है कि गुरु को शिष्य की आवश्यकता नहीं है। बिल्कुल नहीं है, शिष्य को गुरु की आवश्यकता है। बिल्कुल सही है। तो ये तो दोनों एक दूसरे के पूरक है, तो फिर ये कैसे क्या हुआ? देखिए माता जी, क्या है कि गुरु को कभी भी शिष्य बनाने की आवश्यकता नहीं। हम लोगों का गुरु शिष्य परंपरा में आप लोग आपने सुना होगा शायद, गौर किशोरा दास बाबा जी महाराज के बारे में बहुत बार बात की है, है ना, सुना आपने? नहीं जी प्रभु जी। हाँ तो गौर किशोरा दास बाबा जी किसी को भी शिष्य नहीं बनाते थे, किसी को भी शिष्य नहीं बनाते थे। अब आप समझिए, भक्ति विनोद ठाकुर के घर जन्मे हुए भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, तो जो पिता है वही गुरु भी बन जाए, आराम से गुरु शिष्य परंपरा चलती, कोई दिक्कत नहीं था। परंतु भक्ति विनोद ठाकुर ने एक उच्च सिद्धांत स्थापित करने के लिए, क्योंकि जो भक्त होते हैं ना वो उनका लक्ष्य ये होता है कि हम और बड़ा प्रिंसिपल को स्थापित करें, जैसे यहाँ पे ध्रुव महाराज एक बड़े प्रिंसिपल को स्थापित कर रहे, ऐसे ही भक्ति विनोद ठाकुर बड़े प्रिंसिपल को स्थापित कर रहे। तो गौर किशोरा दास बाबा जी महाराज के पास भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर को भेजे। अब शिला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जो कि शिला प्रभुपाद के गुरु हैं, है ना, अब जो जी। जब वो उनके पास गए तो गौर किशोर दास बाबा जी महाराज ने मना कर दिया, हम नहीं शिष्य स्वीकारेंगे, हमने शिष्य स्वीकारेंगे, मेरे आज तक कोई शिष्य नहीं है, मैं आज भी नहीं स्वीकारूंगा,
उनने मना कर दिया। जब शिला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर को मना कर दिया, वो तो जा रहे थे अपना, जिसको भौतिक जगत में आत्मदाह बोलते हैं, है? आत्महत्या भौतिक जगत में बोलते हैं, वो आत्महत्या नहीं है, वो आध्यात्मिक जगत में उसको समाधि जानते हैं, है ना? क्यों? क्योंकि वो कृष्णा के चिंतन में लीन हो जाना चाह रहे थे। गंगा जी में जाकर के, गंगा जी है यमुना जी, मेरे को याद नहीं आता, उसमें जाकर के चिंतन में लीन हो जाना चाह रहे थे, ठीक है? और वो गौर किशोर दास बाबू जी महाराज को पता चल गया, गौर किशोर दास बाबू जी महाराज ने बुलाया, आओ आओ। शास्त्र में फिर से कृष्ण कृपा मूर्ति शिल प्रपाद भी बोलते हैं, हम लोगों को शिष्य बहुत सोच समझ के बनाना चाहिए। क्यों? एक्चुअली मालूम है माता जी होता कैसा है, चाहे वो शिक्षा गुरु हो, दीक्षा गुरु हो, कोई भी गुरु हो, अगर वो सच में गुरु है, अब बात यही है कि सच में गुरु है कि नहीं, परंतु अगर कोई सच में गुरु है, प्रमाणिक गुरु है, तो शिष्य का जो जो अपराध होता है वो गुरु पे लगता है, गुरु को झेलना होता है। एक्चुअली में शिष्य झेलता ही नहीं है, एक बार जब गुरु बन गया ना तो शिष्य झेलता ही नहीं है, हर बार गुरु ही झेलता है। आपको एक और उच्च लेवल की बात बताता हूं, मालूम है होता कैसा है? अगर सपोज कीजिए, मैं बस एक, इनफैक्ट एक काम करता हूं, एक रियल बात बताता हूं। एक शिष्य है ना, और ये रियल है, ये ऐसा बात हुआ है, और ये एकदम सही सिद्धांत है, ये सिद्धांत है। ये हुआ क्या, एक शिष्य है ना, तो शिष्य किनके हैं? His Holiness जयपताका स्वामी महाराज के। और शिष्य क्या चाहते हैं? शिष्य चाहते हैं कि हम यहाँ पे वृंदावन में है तो वृंदावन में ही हम रह जाए, हम गोलोक वृंदावन नहीं जाए ना, इसी वृंदावन में रहे, इसी वृंदावन में सेवा करे, फिर से जन्म हो फिर से यहीं पे सेवा करते रहे, हम इसी वृंदावन में रहे। मालूम है क्या, His Holiness जयपताका स्वामी महाराज बोलते हैं कि मेरे को क्यों कष्ट दे रहा है, बार बार जन्म लेना पड़ेगा तेरे को ले जाने के लिए। जब तक हर एक शिष्य को गुरु वापस भगवत धाम नहीं ले जाता, तब तक गुरु अपना दायित्व उसका कंप्लीट नहीं होता। तो गुरु को तो शिष्य बनाना नहीं चाहिए, गुरु को तो उसी को शिष्य बनाना चाहिए जो कि भगवत धाम जाने के लिए एलिजिबल हो, इच्छुक हो, शुद्धता हो। अब बाकी हर किसी को बना लेते हैं, तो श्रील प्रभुपाद से पूछा भी गया था कि क्यों बना लेते हैं, आपको तो नहीं बनाना चाहिए, हर किसी को शिष्य बना लेते हैं, किसी कोई भी आ जाता है, कोई भी निवेदन करता है, जल्दी से आप मना देते हैं, हैं? आपको तो शिष्य नहीं स्वीकारना चाहिए। बोले देखिए, हमको स्वीकारना नहीं चाहिए, परंतु हमको नाम प्रचार करवाना है, नाम प्रचार शिष्यों से ही होगा, तो हम बिल्कुल कष्ट झेलने के लिए तैयार है। कृष्णा की सेवा के लिए गुरु कितना भी कष्ट झेलने के लिए तैयार है। और दूसरा अद्वैत आचार्य वाला प्रिंसिपल है, अद्वैत आचार्य क्या बोलते हैं कि जब चैतन्य महाप्रभु को जो बुलाए, अद्वैत आचार्य बोलते हैं कि सभी के पाप, अगर सबके पाप धुल नहीं सकते तो सबके पाप मेरे को दे दीजिए और सभी को भगवत धाम ले दीजिए। अद्वैत आचार्य सभी का पाप लेने के लिए तैयार, तो गुरु का यही दायित्व के पाप ले। जैसे कृष्णा भगवत गीता में बोलते हैं ना, जो मेरे शरणागत हो जाए समस्त पापों से मुक्ति दूंगा, एक्चुअली में वो स्टार्ट होता है गुरु से, गुरु के प्रति शरणागत हो जाए तो समस्त पापों से मुक्ति दे। इसीलिए गुरु को शिष्य बनाने की आवश्यकता नहीं, और कोई भी नहीं बोलता कि आप शिष्य बनाओ, कोई भी नहीं बोलता। किसी भी गुरु का ये नहीं है, मतलब किसी का भी गुरु, जैसे श्री प्रभुपाद के गुरु ये नहीं बोले कि तुम शिष्य बनाना, ये कभी डायरेक्टिव नहीं देते, किसी को नहीं देते। प्रभुपाद ने कभी किसी शिष्य को नहीं बोला, वो ऐसे ही एक्सट्रेसी के भाव में बोल देते हैं, जैसे His Holiness जयपताका स्वामी महाराज के लिए बोले कि तुम बहुत बहुत शिष्य बनाओ, वो एक्सट्रेसी के भाव में बोले, परंतु कभी भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं देते कि तुमको इतने शिष्य बनाने हैं, इतने शिष्य बनाने हैं, कभी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं देते। क्यों? वे तुम्हारे ऊपर है, कितने बनाओगे कितने नहीं बनाओगे, क्योंकि पाप तो तुम्ही को धोना पड़ेगा, उनके पाप उनके कष्ट तुमको धोने पड़ेंगे। सॉरी प्रभु जी,
मेरा ये कहने का था कि जब शिष्य नहीं हुआ तो गुरु किसका हुआ? नहीं, गुरु हमेशा गुरु का ही पोजीशन पे रहेगा। अब वो अगर सपोज कीजिए वो उसके अंदर में कोई शिष्य ही नहीं है, सॉरी मैं शायद अपराध कर रही हूँ। नहीं नहीं, कोई अपराध नहीं। हाँ बोलिए। मतलब जस्ट आपके पास, एक आप ही का उदाहरण देती हूँ मैं, जैसे आपके पास कोई शिष्य ही नहीं है तो आप गुरु कैसे हुए? माता जी समझिए, गुरु कोई व्यक्ति नहीं है, गुरु एक तत्व है। गुरु कोई पर्सनालिटी, मतलब हम पर्सन देखते हैं, एक व्यक्ति देखते हैं, परंतु गुरु तत्व है। गुरु तत्व जैसे गुरु तत्व गुरु से शिष्य में प्रदान किए जाते हैं। अब होता कैसा है, शिष्य गुरु बन कैसे जाता है? शिष्य गुरु तब बनता है जब गुरु की वाणी को रिपीट करता है। अब जो भी अपने गुरु की वाणी को रिपीट करता है वो अपने आप गुरु है। कोई भी शिष्य हो जो अपने गुरु की वाणी को रिपीट करता है वो गुरु है। आप समझ रही हैं? प्रभु जी एक छोटा सा मैं उदाहरण देती हूँ भौतिक जगत का। मैं खुद एक टीचर रही हुई हूँ प्राइमरी स्कूल की। ठीक है। ये मैं बताती हूँ, कम से कम 10-12 साल पुरानी बात है। हमारे राजस्थान में एक गौरी गौरी का प्रोग्राम होता है, गौरी का प्रोग्राम होता है, उसमें मेन गवेती कास्ट के बच्चे पुरुष ये गेम खेलते हैं। मतलब सवा महीने तक उनकी वो माता क्या रहती है, उसमें बच्चे स्कूल नहीं आते। जगह पोस्टिंग हो गई थी, मैं खाली स्कूल में मैं अकेली हूँ और एक भी बच्चा नहीं है, तो उस जगह मैं कहाँ गुरु हुई? देखिए देखिए, हम लोग है ना, कभी भी मेरे साथ बीता हुआ है। मैं सवा महीने तक सुबह 10:30 से लेके 4:30 तक ड्यूटी दी है वहाँ बैठ के और बिना बच्चों के। लगता होगा अकेले खड़े हुए बिना बच्चों के। हाँ, बड़ा कष्ट भी लगता होगा कि अकेले हैं, कोई हमारी बात भी नहीं सुन रहा, हम अपना कार्य भी कर रहे हैं, है ना? है ही है प्रभु जी, वो तो लगता तो है ही है। हाँ, मैं इस उदाहरण से कह रही हूँ कि जब आपके पास शिष्य ही नहीं है तो मैं गुरु कैसे हुई? देखिए, कृष्ण कृपा मूर्ति शिल प्रपाद और चैतन्य महाप्रभु बोलते हैं, अमार आज्ञा, मेरे आज्ञा से, मेरे आज्ञा से क्या बनो, गुरु बन जाओ। और क्या करो, जारे देखे तारे कहो कृष्णा उपदेश, जहां देखो वहां कृष्णा उपदेश बोलो। अब एक्चुअली में हुआ क्या कि जब कृष्ण कृपा मूर्ति शिल प्रपाद भी जब अमेरिका गए थे ना, तो उनके कोई भी शिष्य वहां पे तो थे नहीं। तो हुआ क्या कि एक्चुअली में शिल प्रपाद ये सिद्धांत को स्थापित करना चाहते थे कि अगर सपोज कीजिए आपकी बात कोई भी नहीं सुन रहा, कोई भी नहीं सुन रहा, तो जब हम कृष्णा की बातें करते हैं ना, हम कृष्णा विषय बात कर रहे हैं, सपोज कीजिए अभी मैं एक्चुअली मैं आया हूँ एक जगह, आप लोगों को कभी दिखाया था, एक जगह एकदम फॉरेस्ट है। ठीक है, अब सपोज कीजिए मैं एकदम फॉरेस्ट के बीच में चला जाता हूँ। ठीक है, अब वहां पर तो कोई नहीं सुन रहा, कोई व्यक्ति नहीं सुन रहा, परंतु नहीं, समझिए जैसे ही हम कृष्णा की बातें करते हैं, देवी देवता भी स्वयं सुनने के लिए आ जाते हैं। जैसे यहाँ पे ध्रुव महाराज चाह रहे थे भगवान के बारे में जानना, तो देवी देवता स्वयं आ गए, नारद मुनि स्वयं आ गए। फिर जब ध्रुव महाराज ने सांस रोक करके हमेशा कृष्णा का चिंतन किया, आप समझिए ये जो ध्रुव महाराज के पास इतनी शक्ति आ गई ना कि सांस रोके और सारे देवी देवता का सांस रुकने लग गया, ये क्यों हो गया था? क्योंकि कृष्णा का चिंतन कर रहे थे। ठीक है, तो कृष्णा का चिंतन करने पे भक्त को बहुत पावर मिल जाता है। तो जैसे ही ध्रुव महाराज ने सांस रोका तो हुआ क्या कि देवी देवता को भी ये रियलाइज हुआ कि वो कृष्णा का चिंतन कर रहे हैं और इतना घोर चिंतन कर रहे हैं, तो वो जाकर के कृष्णा को रिक्वेस्ट करेंगे। तो स्थिति कैसी है, चाहे कोई भी ना सुने, कोई भी ना सुने, परंतु अगर नहीं भी सुनता हुआ दिखाई दे रहा है, तब भी
तब भी जो ये दृश्य जगत है ना, इसमें सब कोई सुन रहा है आपकी बात। तो गुरु, गुरु को बस अपने गुरु की बातों को रिपीट करना होता है, वो अपने आप गुरु हो जाता है। और जो भी अपने गुरु की बातों को रिपीट नहीं करता वो गुरु नहीं हो सकता। आप समझ रही हैं? गुरु एक तत्व है जो कि अपने गुरु से, ये जैसे प्रकाश की किरणें होती है ना, सूर्य से प्रकाश की किरण किसी के पास आ गई, और सपोज कीजिए वो प्रकाश की किरण सेम रिफ्लेक्ट कर दे रहा है, एक मिरर है, एक मिरर है जो कि सूर्य की किरणों को रिफ्लेक्ट कर दे रहा है। अब हमारे लिए वो मिरर जो है ना वो सूर्य ही है, क्योंकि सूर्य की किरण ही रिफ्लेक्ट कर रहा है। एक गुरु के लिए भी, एक गुरु वही होता है जो अपने गुरु गुरु की बातों को रिफ्लेक्ट करे। अगर कोई भी अपने गुरु की बातों को रिफ्लेक्ट कर रहा है ना, तो वो गुरु है। एक्चुअली में अगर आप देखें, शुद्ध रूप से देखें, तो आपके इमीडिएट गुरु और आपके पूर्ववर्ती आचार्य, जो मतलब आपके गुरु के गुरु है, उसमें दोनों में कोई फर्क नहीं होगा। उनके गुरु और उनके गुरु में कोई फर्क नहीं होगा, उनके गुरु और उनके गुरु में कोई फर्क नहीं होगा। और एक्चुअली में होगा क्या, आपके गुरु और कृष्णा में कोई फर्क नहीं होगा, क्योंकि वो कृष्णा की बातों को गुरु। आप समझ रही हैं? जी प्रभु जी। हाँ, तो ये होता ऐसे ही है ना, कि चाहे कोई भी ना सुनता हो, कृष्ण कृपा मूर्ति श्रील प्रभुपाद से बोला गया था, श्रील प्रभुपाद बोले ये जो आकाश है ना ये सुन रहा है, ये जो पाताल है ये सुन रहा है, तुम बस कीर्तन करते रहो और सब कोई सुने। और एक्चुअली में हुआ भी वैसे, एक्चुअली में हुआ भी ऐसे, सब कोई सुन रहे थे। जब चैतन्य महाप्रभु जंगलों से जा रहे थे ना, आप समझिए वहां पे भी गुरु का कार्य कर रहे थे। चैतन्य महाप्रभु क्या कर रहे थे, सभी को जाकर के हरे कृष्णा महामंत्र बोल रहे थे। झारखंड के जंगलों से जब जा रहे थे तो सारे जो जीव जंतु है ना वो डांस करने लग रहे थे। आप समझिए उनने गुरु रूप में स्वीकार कर लिया सारे जीव जंतु ने। ऑब्वियसली भगवान है तो भगवान के रूप में तो जान ही गए, परंतु उनके कहे अनुसार उनके शब्दों पे नाचने लग गया है ना। और जैसे ही गुरु रूप में स्वीकार कर लिया तो हुआ क्या, कि देखिए लगने को तो ऐसा लगता है कि जीव जंतु कैसे स्वीकार कर लेंगे, एक्चुअली में होता यही है ना। अगर आपको गुरु के शब्दों में अटूट श्रद्धा हो तो गुरु हर वो इम्पॉसिबल चीज कर देंगे जो नहीं हो सकती। हम लोगों ने भी क्लास में देखा बहुत सारी इम्पॉसिबल चीजें हो जाती है। ऐसे भी आप लोग देखते होंगे जीव जंतु भी सुनते रहता हरे कृष्णा महामंत्र चलता था। ये होता बस गुरु कृपा से। गुरु कृपा क्या, आपको लगेगा कि आपके गुरु कर रहे हैं, पर उनको लगेगा उनके गुरु कर रहे हैं, पर उनको लगेगा उनके गुरु कर रहे हैं, करते कृष्ण ही है। शक्ति प्रदान कर देते हैं वो नीचे, जैसे कृष्णा देवी देवता को शक्ति प्रदान कर देते हैं, वैसे कृष्णा गुरु को शक्ति प्रदान कर देते है ना। आंसर किया क्या माता जी? अच्छा क्वेश्चन था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था जी प्रभु जी। हरे कृष्ण। यस चलिए, राघव प्रभु जी का क्वेश्चन आया, मींस गौर बाबा जी महाराज हमेशा से गुरु थे। बिल्कुल सही बात है। भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर को एक्सेप्ट करने से पहले भी और बाद भी, इज दैट? यस यस, वो हमेशा से गुरु थे। जब भी जो भी कृष्णा की बातों को अपने गुरु की बातों को रिपीट करता वो गुरु है। जो भी गुरु शिष्य परंपरा में है और कृष्णा की बातों को रिपीट करता है, गुरु की बातों को रिपीट करता है, वो गुरु है ना। जो अपने गुरु की बातों को रिपीट करेगा, गुरु शिष्य परंपरा में रहना चाहिए है ना, वो गुरु है ना। क्लैरिटी है सभी को? हरे कृष्णा। हरे कृष्णा, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा है, पूछा कीजिए। यही फर्क है भौतिक और आध्यात्मिक जगत में। बहुत रिजल्ट से कोई फर्क पड़ता है ना। अगर आपके एफर्ट शुद्ध हैं तो कृष्णा एक्सेप्ट कर लेते हैं,
कृष्णा देख रहे हैं कि आप तो पूर्ण प्रयास कर रहे हैं, और कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं है। इसीलिए तो भक्ति बहुत सरल है, आपको पूर्ण प्रयास करना है, गुरु आज्ञा अनुसार चलना है, कृष्ण का आज्ञा अनुसार चलना है, बस खत्म हो गया भक्ति। उससे ज्यादा करने की आवश्यकता नहीं, अगर आप गलती भी कर रहे हैं तब भी वो सही हो जाएगा। गुरु आज्ञा अनुसार चल रहे ना, कृष्ण आज्ञा अनुसार चल रहे ना, बस हो गया, परफेक्ट हो गया। हरे कृष्णा बहुत ही अद्भुत बात है। यस, किन्हीं और की जिज्ञासा, कोई और कीर्तन शेयर कर सकते हैं क्या? कोई लैपटॉप पे है? पावर कट हो गया, लैपटॉप डिस्चार्ज हो गया। अब बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं गुरुजी, बहुत आसानी से समझ आ जाता है, आप हमारे लिए बहुत एफर्ट करते हैं। नहीं, मैं कुछ नहीं करता, मैं तो बस रिपीट करने की कोशिश करता हूँ। हाँ हाँ बिल्कुल, शेयर कर दीजिए और चार मिनट सुनते हैं। 10:42 तक, 10:42 तक सुनते हैं।